भाई हम ले रहे हैं शुभम की R15 की टेस्ट ड्राइव। इसका हैंडल है टेढ़ा। भाई कितनी ज़्यादा लाउड है भाई ये। भाई बहुत ज़्यादा लाउड है भाई। तो भाई ये बाइक हो गई थी चोरी, तो बहुत टाइम बाद आ रही है वापस। तो ये बाइक हमको श्रीनगर में मिली थी। तो इसके बाद इन चोरों ने इसका एग्जॉस्ट वगैरह काट दिया था। दैट्स वाई इतनी लाउड है। इसके बाद इन्होंने नैकरा पोल फिट करा दिया। तो बने रहो वीडियो में। भाई इतनी ज़्यादा लाउड है, एग्जॉस्ट ही नहीं लगा है, एग्जॉस्ट के बिना ही लाउड है। भाई कतई ज़्यादा लाउड है भाई। तो भाई इस वीडियो में मैं बोलने वाला हूँ नहीं कुछ ज़्यादा। सो आप लोग मतलब इंजॉय करो इसकी साउंड वगैरह, क्योंकि मैंने व्लॉग बनाया नहीं थे बट मेरा मन कर रहा है पोस्ट करने का। इसके बाद मैं दे रहा हूँ इसको वॉइस ओवर। तो इसके बाद मैंने स्विच कर लिया था अपनी आरसी पे, और इसके बाद शुरू में चला रही थी ये वाली बाइक। तो एंजॉय करो, थोड़ी बहुत क्लिप्स डालूंगा और थोड़े बहुत पीजी डाल दूँगा। तो एंजॉय करो। फिलहाल तो भी मैं ही चला रहा हूँ। तो बने रहो वीडियो में। और हाँ, एंड पे जाते जाते लाइक कर देना भाई। सो बने रहो। तो यहाँ से भाई आगे हमने बाइक स्विच कर दी थी शुभम भाई के साथ में, अपनी आरसी पे आ गया। सो तो आगे देखो मैं जाते हुए दिख रहा हूँ। तो अब बस साउंड एंजॉय करो। कहीं कहीं पे वॉइस ओवर नीड होगा मैं दे दूँगा। सो भाई आज के व्लॉग में इतना ही। सो अब मैं कर देता हूँ इसको अपलोड एडिट करके। सो भाई मेरा थोड़ा सीन चल रहा है, मतलब व्लॉग्स नहीं डाल पा रहा। रीज़न उसके पीछे है कि मेरी बाइक का सीन हो गया था, क्रैक टूट गया था। सो क्रैक नया डाला, 500 किलोमीटर तक वेट करना है फर्स्ट सर्विस का। उसके बाद फिर अच्छे से स्लब बनाएंगे। और फिलहाल हेलमेट का भी सीन हो गया है, क्योंकि SMK का मैंने जो मंगाया था उसमें पैडिंग इशू था अंदर, वो बिट टूटा हुआ था। तो मैं रिटर्न किया, देखता हूँ अब कब तक आता है, तो वापस स्टार्ट कर देंगे फिर। सो गाइस ओके बाय, लाइक करो, जय श्री राम।